नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश भाई। आज मैं आपको एक जानकारी लेकर सामने आया हूं, जिसके बहुत से फार्मूले हैं और जो लगभग कारगर ही है सब के सब। वो एक बार घुस जाओ, लेकिन समझ में नहीं आता। ज्यादातर सर्दियों में वो ज्यादा होते हैं, बच्चों को भी और युवाओं को भी, माताओं बहनों को भी। तो उसमें आप क्या करें, उसका बहुत ही आपको गजब के फार्मूले बताऊंगा। बस इस वीडियो को अंत तक देखना। आप भी बोलोगे क्या राकेश भाई, आपने तो कमाल कर दिया, इतनी आसान आसान चीजें और मेरे को पता ही नहीं था। तो आप भी सुनोगे तो आनंद आएगा और आप उन तरीकों को यदि घर में आजमाओगे। ये सिंपल नुस्खे हैं और ग्रंथों से लिए गए हैं, मेरे अपने नहीं है। मैंने आपको एक दिन पहले भी बोला था कि ये सारे के सारे जो मेरे नुस्खे हैं, ये सारे ग्रंथों से लिए गए हैं। चाहे वो चरक संहिता हो, निघंटु हो, अष्टांग हरदम हो, इन सब से। और भी अलग अलग जो वैद्यजन है पुराने, तो उनसे लिए गए हैं। और उनके ही जो उन्होंने जो अनुभव किया है, उनके अनुभूत है, और उनके आधार पर ही मैं उनसे जानकारी प्राप्त करके उन पुस्तकों को पढ़ के आपके सामने सब तक पहुंचा रहा हूं। इतना सा काम है मेरा। इस काम में आप मेरी भागीदारी निभाओ, इस काम में आप मेरे साथ बने रहो, तो आनंद आएगा। जैसा कार्य मैं कर रहा हूं, उस काम को आप सब अपना यहाँ वहां फैलाओ। तो यही मेरा आपसे अनुरोध है। चलिए आते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। खांसी। जी हाँ, खांसी दो प्रकार की होती है, एक सूखी खांसी, एक गीली खांसी। दोनों की दवा अलग अलग है, लेकिन जो सूखी खांसी होती है वो और भी ज्यादा खतरनाक होती है। चलो हम बात करते हैं खांसी के ऊपर। सूखी खांसी, और सूखी खांसी के साथ भी बुखार आ जाता है, तब आप क्या करें? इसकी दवा मैं आपको बताता हूं। सीतोपलादी चूर्ण 1 ग्राम, मुलेठी चूर्ण 3 ग्राम, ये दोनों मिला दो तो एक खुराक हो गई, मतलब 4 ग्राम। इनको शहद मिलाकर के बराबर का आप, मतलब 1 चम्मच या आधा चम्मच शहद मिला करके आपको चाटना है। ये एक खुराक हो गई। इसको दिन में 3 बार सेवन करना है। और भी इसके साथ कुछ लेना है। चूसने के लिए एलादीवटी, श्रेष्ठावटी या व्योसादीवटी, इन तीनों में से कोई एक गोली लो और मुंह में रखकर केवल चूसना है। भोजन के बाद द्राक्षाशव या द्राक्षारिष्ट उसको ले, और केवल 1 या 2 ढक्कन ही लेना है। आप एक बार प्रयोग करके देखो, बहुत अच्छा आराम मिलेगा। अब किसी को खांसी आ रही है बार बार लगातार, उसके सारे टेस्ट करा लिए, सारे के सारे टेस्ट ओके है, और फिर भी उसकी खांसी रुकने का नाम नहीं ले रही, तब क्या करें? ऐसी कंडीशन में इसमें आप नागरमोथा, सोठ और बड़ी हरड़, तीनों को बराबर मात्रा में लेना है। अब उनसे दुगना गुड़ मिलाकर अच्छी तरह मिला ले, और जब मिल जाती है तो उनकी गोलियां बनाई। कितनी गोलियां बनाई? मटर का जो दाना होता है उसके बराबर बराबर गोलियां बनाई, और उसको सुखा दे। बस सूखने के बाद आपको 1 या 2 गोली मुख में रखकर चूसना है। पूरे दिन में 5 या 6 गोलियां चूसना है। इससे पुराने से पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। बहुत पुरानी हुई तो ज्यादा से ज्यादा 10-12 दिन लगेंगे, लेकिन खांसी नहीं रहेगी। जिस वैद्य ने ये बताया, उन्होंने सैकड़ों लोगों पर
अनुभव लिया है और बड़ा ही लोगों को लाभ पहुंचाया है। इससे किसी को 3 दिन में आराम मिल जाता है, किसी को 5 दिन में, किसी को 6 दिन में, किसी को 8 दिन में, और बहुत पुरानी है 10 या 12 दिन लास्ट। आप भी आजमा कर देखें, क्योंकि सर्दी का समय है, बच्चों को, बूढ़ों को, जवानों को खांसी तो होती रहती है। अब आते हैं, खांसी तो सूखी है और कफ अंदर जमा हुआ है और कफ बाहर नहीं आ रहा, तब क्या करें? मामला गंभीर है, तो सुनो। शुद्ध फिटकरी मतलब सेप्टिक भस्म। एक पतासे में 2 रति, मैंने बताया था ना आपको, रति क्या होता है? एक रति मतलब 12.5 मिलीग्राम, 2 रति मतलब 25 मिलीग्राम, 1 ग्राम का भी चौथा भाग। सुबह के समय एक बतासा, जो पतासा होता है, उसमें डाल करके खाली पेट सेवन करें। 1 घंटे तक कुछ भी न ले, और यदि आवश्यक समझे तो रात को दोबारा सेवन कर सकते हैं, लेकिन आपकी खांसी नहीं रहेगी और कफ भी बाहर आ जाएगा। इसके साथ आप सीतोपलादी चूर्ण 20 ग्राम और सरंग भस्म 10 ग्राम, दोनों को मिलाकर 3 ग्राम शहद में मिलाकर चाटनी है। और इस प्रयोग से वे रोगी भी ठीक हुए हैं जिनका कफ हमेशा जमा रहता था, खांसी जाने का नाम ही नहीं लेती थी। आप भी प्रयोग करें, आपको भी लाभ होगा। यदि आपको खांसी है तभी। अब यदि खांसी नहीं है लेकिन सूखा कफ अंदर जमा हुआ है, उसमें क्या करें? उसमें रोगी को श्वास लेने में भी दिक्कत आती है, उसे सांस अच्छी तरह नहीं लिया जाता, वह हमेशा थका थका महसूस होता है। इसमें आप मुलेठी चूर्ण 50 ग्राम, वासा 50 ग्राम, शुद्ध सुहागा 25 ग्राम और काला नमक 10 ग्राम, इन सबको कूटकर अच्छी तरह मिला लें। इसको 3 से 6 ग्राम जीरे के क्वाथ, मतलब जीरे को पानी में उबाला, उसका जो क्वाथ बन जाता है, काढ़ा बन जाता है, उसके साथ सेवन कराएं। केवल सेवन कराने के बाद ही आप देखोगे कि रोगी का कफ अपने आप बाहर निकलना शुरू हो गया और रोगी को राहत महसूस हुई। तो ये था रोगी को यदि सूखा कफ जमा है, खांसी नहीं है। अब बात करते हैं कि कैसी भी खांसी हो, चाहे सूखी हो, चाहे गीली हो, चाहे लगातार चलने वाली हो, चाहे कभी कभी आने वाली हो, कैसी भी खांसी हो, उसको कैसे ठीक करें, उसमें क्या लें? तो मैं आपको बताता हूं, बहुत ही अच्छा फार्मूला, आप कभी भी इस्तेमाल करें, गर्मियों में या सर्दियों में, दोनों में लाभ देगा। सीतोपलादी चूर्ण 20 ग्राम, सरंग भस्म 10 ग्राम, दोनों को मिला लें और रख लें। अब 3 रति लेकर शहद में मिलाकर चटाए। 1 दिन में 2 बार इसका सेवन कराए। कैसी भी खांसी हो, चाहे 7 दिन बंद, 8वें दिन शुरू, 1 महीना बंद फिर शुरू, ऐसे आती हो, वह खांसी भी जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों, आजमा कर देखो इसको भी। अभी दमे के रोगी के लिए क्या करें? यदि दमे का रोगी है, श्वास का रोगी है, उसके लिए मैं एक
बहुत ही अच्छा नुस्खा बताता हूं। उस दमे के रोगी पर हमने यही दिया, शीतोपलादी चूर्ण और शृंग भस्म। इसमें हमने 5-6 रत्ती दिया उसको, और भोजन के बाद हमने उसको मुलेठी चूर्ण आधा ग्राम, बिना नमक 1 चुटकी, 150 ml पानी में हमने उसको उबाला, और जब 40 ml पानी बच जाता है तब हमने उसको उतार के आग से छानकर रोगी को दिन में 1 बार पिलाया। उसी रोगी को मुलेठी और सेंधा नमक डालकर वो क्वाथ बनाकर दिया दिन में 1 बार। तो 2 दिन बाद से ही उसको कफ इतना निकलने लगा, वो मतलब खुद सोच में पड़ गया कि क्या इतना कफ मेरे अंदर जमा था, और राहत मिली उसको। दोस्तों, ये मुलेठी वाला क्वाथ जो काढ़ा है वो केवल 2 या 3 दिन तक ही देना है। उसके बाद जो शृंग भस्म वाला, शीतोपलादी वाला जो प्रयोग है, उसको 1 महीने तक साथ में रखा और बहुत अच्छा लाभ मिला। दोस्तों, इस सच्चाई से मैं बोलता हूं, तो है ना कितनी आसान। हम उसको भूलते जा रहे हैं, हमारे आयुर्वेद को। अंग्रेजी दवाओं के पीछे पड़े हुए हैं। कभी सिट्राजिन ले आया, कभी वो कफ सिरप ले आया, कभी वो कफ सिरप ले आया। आप इनका प्रयोग करें दोस्तों, बहुत आराम मिलेगा। और जो प्रयोग मैं खुद किया हूं उन्हीं को आपके सामने बता रहा हूं। आप भी सुने, समझे, याद रखे और दूसरों तक पहुंचाओ, इससे मुझे बड़ी खुशी होगी। इसी के साथ राम राम, जय माता जी की।